तो आप फिटिंग को देखेंगे। सबसे पहले कार्बन हमने घिस दिया, साफ़ किया, और ये देखिए आराम से इसको लगाना है केयरफुली। ये अपना लग गया, ये देखिए फिटिंग हो गया है। इधर से इसको पकड़ के रखना है, फिर मैग्नेट में डालना है। इधर से नहीं पकड़ेंगे तो वापस जो है निकल जाएगा। तो इधर से नट क्लास में इसको आपको पकड़ के रखना है, दबा करके ऐसे। फिर इसको जो है आपको इसमें डालना है। डालने के समय आप देखेंगे फिटिंग प्रॉपर होना चाहिए। ये अपना फिटिंग जो है ये हो गया भाई। ये देखिए बड़ी अच्छी तरीके से मैंने फिटिंग करना आपको सिखा दिया है। मैकेनिक भाइयों के लिए वीडियो है, 2 पैसा आप भी कमा लेंगे रिपेयरिंग में, और कस्टमर का काम भी हो जाएगा। ठीक है, ये हो गया। इसके ऊपर ये वाला क्लिप लगेगा।